जब आप कार ड्राइव करते हो और एक वाइब्रेशन सी आवाज़ आती है स्टीयरिंग पे, तो वो ये देख लो भाई, ये देख रहे हो किस तरह से ये डोल रही है। ये है आपका स्टीयरिंग रैक की बॉल जॉइंट। ये बॉल जॉइंट डैमेज होने के चलते होता क्या है कि जब आप स्पीड में या स्लो में चलोगे तो एक कपन सी होते रहती है स्टीयरिंग व्हील में। तो स्टीयरिंग व्हील में अगर कपन सी हो रही है तो आपको ये बॉल जॉइंट को खोल के रिप्लेस कर देना है। इसको कुछ नहीं, यहाँ पे अब देखोगे, मैं इसका बोट निकाल के हटाता हूँ। यहाँ पे देखोगे ये जो अंदर ये बॉल है ना, ये बॉल एक्चुअली हो जाता है ख़राब और आपकी ये बॉल जॉइंट को जो है यहाँ से खुल जाएगी इस जगह से। तो इसे यहाँ से आप रिप्लेस कर सकते हो, यहाँ से है दिया हुआ खुलने के लिए। तो इस तरह से और आपकी जो वाइब्रेशन है, जो कपन होती है, वो बंद हो जाएगी। तो आप देख रहे हो कि ये राइट साइड की है। अब मैं तो इस बॉल जॉइंट को आप रिप्लेस कैसे करोगे ये दिखा देता हूँ। ये यहाँ पे आप देख रहे हो कि बहुत स्पेस कम है, पर आपको रिप्लेस करने का यहाँ पे सही तरीका है। आपको यहाँ से करना है, यहाँ से आपको इसे खोल लेना है। तो अभी मैं इसको खोल लेता हूँ पहले, फिर दिखाता हूँ। एक्चुअली ये थोड़ा सा स्पेस कम है यहाँ पे, तो इस तरह का अगर आप इसे खोलोगे तो ये खुल जाता है। मार्केट में इजीली मिल जाती है। आप इसे खोल के आप रिप्लेस कर दें। आप खोल के आप रिप्लेस कर दोगे तो इसकी जो वाइब्रेशन है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये रहा, ये देख रहे हो। आपको ये बॉल जॉइंट और ये टाई रॉड एंड इसे भी रिप्लेस करना है। ये भी कुछ ओके नहीं है, आप देख रहे हो किस तरह से डोल रही है। तो ये दो चीज़ को आप अगर रिप्लेस कर देते हो तो आपकी जो प्रॉब्लम है स्टीयरिंग की वाइब्रेशन वाली जो कांप रही थी, ये जड़ से ख़त्म हो जाएगी। ये बूट अलग से मिल जाती है। आपको सिर्फ ये बॉल जॉइंट लेना है, इसे कहते हैं स्टीयरिंग रैक बॉल जॉइंट। आप इसे रिप्लेस कर दोगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो 100% ख़त्म हो जाएगी। तो अब मैं इसमें न्यू बॉल जॉइंट डालूँगा, डाल के दिखाता हूँ। ये बॉल जॉइंट मैंने लेके आ गया हूँ और अभी इसको मैं सेट करूँगा। सेट करने का बस जिस तरह से आपने खोला था उसी तरह से इसको सेट कर देना है। इसमें थोड़ा सा थ्रेड को देख के आप घुमा दोगे, ये सेट हो जाएगी। ये देख रहे हो। अब इसे फुल टाइट कर देना है ताकि ये खुले ना। अब इसको मैं फुल टाइट कर दूंगा और इसके ऊपर में जो बूट लगी हुई थी यानी कवर, डस्ट कवर, उसे फिटिंग कर देना है। बस अपनी जो स्टीयरिंग की वाइब्रेशन थी वो यहाँ से बंद हो जाएगी। स्टीयरिंग रैक बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये जो आप देख रहे हो बॉल जॉइंट के चलते आपके स्टीयरिंग में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन हो रही थी इस तरह का। अगर आपका भी हो रहा तो एक बार आप अपने मैकेनिक से बोलें और चेक करवा के इसे रिप्लेस करवा दें। हमारी ये छोटी सी जानकारी आप सबको कैसा लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें।